दोस्तों आज हमारे पास लेक्सिस GS 430 गाड़ी है। गाड़ी में मसला क्या है? गाड़ी में मसला ये है कि ये गाड़ी इंजन नहीं घूम रहा है, क्रैंक नहीं हो रहा है। इग्निशन स्विच ऑन होता है लेकिन गाड़ी क्रैंक नहीं हो रहा है, नो क्रैंक इंजन। ये चाबी है इसका, ये इग्निशन स्विच ऑन हो गया लेकिन ब्रेक पकड़ने से सल्फ मारता है नहीं है। ब्रेक पकड़ने से ये लाइट ग्रीन हो जाता है, यानी सिस्टम उसका परफेक्ट काम कर रहा है लेकिन सल्फ गाड़ी नहीं ले रहा है। तो सबसे पहले हमने ये चेक करना है इंजन का लाइट आता है कि नहीं आता है। तो इसका इंजन का लाइट नहीं आ रहा है। इंजन का लाइट नहीं आता है। कोई भी IS गाड़ी 2006, 7, 8, 9, 10 और GS गाड़ी, कोई भी गाड़ी हो, अगर उसमें चेक इंजन लाइट नहीं आता है तो आपने क्या चेक करना है इस वीडियो में मैं इस शॉर्टकट में बताऊंगा। तो ये गाड़ी में तो ये कंप्यूटर का जो ECM का कवर है वो नहीं लगा हुआ है। ये भी हो सकता है कि इसमें पानी जाए और ECM शॉर्ट हो जाए, और ये भी हो सकता है इसका फ्यूज़ हो। तो ज़्यादा चेक करने से पहले, यानी सब कुछ टेस्ट करने से पहले हम लोग शॉर्ट इसको टेस्ट करते हैं। इसका जो कॉमन फेलियर है वो मैं आज बताऊंगा कि ये गाड़ियों में जो चेक इंजन लाइट नहीं आता है इसका कॉमन फेलियर क्या है। इस रिले को चेक करेंगे, सब चीज़ चेक करेंगे, लेकिन पहले जो उसका कॉमन फेलियर है उसको चेक करेंगे। तो दोस्तों इसका जो कॉमन फेलियर है वो है फ्यूल प्रेशर सेंसर। क्यों ये गाड़ियों में 5 वोल्ट शॉर्ट हो जाता है तो ये चेक इंजन लाइट नहीं आता है और पूरा सिस्टम स्टॉप हो जाता है। 5 वोल्ट उसका 0 वोल्ट हो जाता है तो जो उसका जो बॉडी सिस्टम है, डेटा लाइन है, कम्युनिकेशन लाइन है, पूरा स्टॉप हो जाता है। तो ज़्यादा चेक करने से पहले इसका पावर, ग्राउंड, ये सब चेक करने से पहले इसके जो कॉमन फेलियर है उसको हम लोग डिस्कनेक्ट करेंगे। तो इसका सबसे पहले हम उसका जो फ्यूल प्रेशर सेंसर है उसको करते हैं डिस्कनेक्ट। तो फ्यूल प्रेशर सेंसर का कनेक्टर भी बताएंगे। तो दोस्तों अभी हमने फ्यूल प्रेशर सेंसर डिस्कनेक्ट कर दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं चेक इंजन लाइट आ गया है। तो कहाँ पे आपने डिस्कनेक्ट करना है? ये गाड़ियों का पूरा, अगर चेक इंजन लाइट नहीं आता है तो इसमें 100% नहीं तो 99% ये फ्यूल प्रेशर सेंसर ख़राब होता है। तो जल्दी से चेक करने के लिए आपने सिर्फ इसको डिस्कनेक्ट करना है। ये फ्यूल प्रेशर सेंसर का कनेक्टर है, यहाँ से आप डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, कोई चीज़ खोलने की जरूरत नहीं। यहाँ से सीधा हाथ जाते हैं, 3 पिन का कनेक्टर। ये फ्यूल प्रेशर सेंसर का है। ड्राइवर साइड में इंजन के लेफ्ट साइड में यहाँ से लगा है, इसको आपने डिस्कनेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद आपने चेक करना है, अगर इंजन लाइट आ गया है तो आपका ये अगर नहीं आया तो आपने फर्दर चेक करना है। ये फायर रिले को चेक करना है, इंजन का पावर और ग्राउंड को चेक करना है। तो गाड़ी अभी बिल्कुल सही हो गया है, गाड़ी स्टार्ट है। ये वायर निकाल